नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिकल अध्ययन में। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे ड्राई कफ की मेडिकेशन के बारे में। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना ना भूलें। दोस्तों चलिए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सूखी खांसी एक ऐसी खांसी होती है दोस्तों जो कि किसी प्रकार के बलगम का उत्पादन नहीं करती है और इसके कई कारण भी हो सकते हैं दोस्तों, जैसे कि फेफड़ों में इन्फेक्शन के कारण, मौसम के बदलने के कारण, धूल मिट्टी के कारण, स्मोक करने से, अस्थमा के कारण, निमोनिया के कारण, अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कारण, कोल्ड एंड फ्लू इन्फेक्शन के कारण, इस प्रकार के कई कारण होते हैं दोस्तों जो फेफड़ों को इन्फेक्ट करते हैं। और इसी प्रकार इसके दोस्तों सिम्टम होते हैं, जैसे कि दोस्तों बिना बलगम की खांसी, सांस लेने में परेशानी, गले में खराश, फेफड़ों में सूजन, छाती में दर्द या हल्का बुखार, फेफड़ों में छाले, सीने में दर्द, सिर दर्द। इस प्रकार के सिम्टम दोस्तों ड्राई कफ होने के बाद देखने को मिलते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो दोस्तों होम रेमेडीज अपनाते हैं दोस्तों, जैसे कि दोस्तों नमक के पानी के गरारे कराना, शहद, तुलसी, अदरक, काली मिर्च, हल्दी, लौंग, इस प्रकार के जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं दोस्तों उनका काढ़ा दे सकते हैं दोस्तों पेशेंट को। देखते हैं इसकी दोस्तों मेडिकेशन में दोस्तों एंटीबायोटिक मेडिसिन, एंटी एलर्जिक मेडिसिन, मल्टीविटामिन सिरप, एंटी गैस्ट्रिक मेडिसिन, ड्राई कफ सिरप, इंजेक्शन का भी ऑप्शन होता है दोस्तों इसमें। एंटीबायोटिक मेडिसिन में दोस्तों मॉक्सिकान 625 दोस्तों, एमोक्सिलिन, पोटेशियम क्लेबुनेट, यहाँ पर दोस्तों एजिथ्रोमाइसिन 500, मॉक्सिफ्लॉक्सासिन 400, टेट्रासाइक्लिन 500। इस प्रकार की जो एंटीबायोटिक होती हैं दोस्तों पेशेंट को दिन में 2 बार दे सकते हैं और इनमें से दोस्तों किसी एक ही एंटीबायोटिक का उपयोग कराते हैं। देखते हैं इसकी दोस्तों एंटी एलर्जिक मेडिसिन, जैसे कि दोस्तों सिटर्जिन या फिर लीवोसिटर्जिन। इस प्रकार की मेडिकेशन दोस्तों दिन में 2 बार दे सकते हैं पेशेंट को। और दोस्तों मॉन्टेल का सोडियम का भी ऑप्शन होता है। इस प्रकार की मेडिसिन दोस्तों दिन में 1 बार ही उपयोग कराते हैं दोस्तों। देखते हैं दोस्तों मल्टीविटामिन सिरप, जैसे कि दोस्तों जिंकोविट या फिर दोस्तों लाइकोफाइन। और इसी में दोस्तों बी कॉम्प्लेक्स बी कैप्सूल का भी उपयोग कराते हैं दोस्तों, ताकि पेशेंट जल्दी रिकवर हो सके दोस्तों। देखते हैं दोस्तों गैस्ट्रिक मेडिसिन, जैसे कि दोस्तों DSR कैप्सूल, रिवोप्राजोल सोडियम, डोमपेरिडोन, ड्राई कफ सिरप दोस्तों, जैसे कि दोस्तों कोरेक्स टी, बेनाड्रिल DR, आस्ताकान DX, कफरेल D, कोरेक्स DX। इस प्रकार की जो मेडिसिन होती हैं दोस्तों इसमें ज़्यादातर डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन, फॉलकोडिन या कोडिन फॉस्फेट, क्लोरफेनामाइन या फिर दोस्तों फेनिलेफ्रिन, इस प्रकार की मेडिसिन देखने को मिलती है ज़्यादातर दोस्तों। और दोस्तों इसमें इंजेक्शन का भी एक ऑप्शन होता है, जैसे कि दोस्तों अमीकासिन 500 या फिर दोस्तों स्टेरॉयड बीटामिथासोन, बेटनीसोल, इन दोनों को दोस्तों कंबाइन करके IV दे सकते हैं पेशेंट को दिन में 1 बार, ताकि दोस्तों पेशेंट जल्दी रिकवर हो सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों, जय हिंद।